वेलकम एवरी वन इन द इंग्लिश ऑनलाइन क्लास. हियर वी आर गोइंग टू स्टडी अ न्यू चैप्टर, दैट इज चैप्टर नंबर 2, एंड द नेम ऑफ द चैप्टर इज द लैंड ऑफ द लिटिल पीपल. डियर स्टूडेंट, दिस स्टोरी इज एडॉप्टेड फ्रॉम गुलिवर ट्रैवल्स. गुलिवर ट्रैवल्स इज बेसिकली अ नॉवल विच वॉज रिटन बाय जोनाथन स्विफ्ट. He was an Irish author. So moving to the further or before going to read this story, look this image. Here is a image. Okay. Now you tell me, what do you think about this image? Yes, there are some ants near the human feet. Another question is, dear students, you now tell me that when the ants are near the human feet or under the human feet, what they can think? Are they thinking that these human feet are so much bigger than us? Yes. And as you know that ants are the smallest creature, yes or no, in this land. So when we look at them, they look very small. Yes. So, means in this story, what is the relation between human feet or ants and the name of the chapter? How we will know the relationship? Yes, while reading the chapter, otherwise after reading the whole chapter. So, let's read it. And as a rule, whenever we will read any new story, so we will mark the new words with pencils, okay, and we will write down in our copy with our Hindi meaning, and we will memorize it also, okay. So let's eat the first para. Lemuel Gulliver is an Irish surgeon or sailor. Sailor means navy. जो Lemuel Gulliver थे वो क्या था, Irish surgeon थे और sailor. During one of his voyages means journey by ship. दो जार journey by ship, so they are called voyages. There is a great storm. Great storm means तूफान. बहुत ही बड़े से तूफान थे. And the ship on which he is sailing sink. So which one he was sailing, that ship almost means it was going to sink. Sink means डूब जाना. So he managed to swim to land. That ship was sinks, but he managed to come to the land. After that, what happened? Come to the next para. Gulliver was tired and lay down on the soft grass near the shore. So when he managed to come to the shore, that time he was tired means bandhe the, or lay down on the soft grass near the shore. Shore means kinare mein. He slept soundly for many hours. बहुत देर तक सोए थे, बहुत घंटे थे. ओके, विद साउंडली मीन्स स्लेप्ट. साउंडली मीन्स स्लेप्ट पीसफुली, बहुत आराम से. ओके, देन व्हेन ही वेक अप इट वाज डे लाइट. धूप आ गए थे जब वो उनके नींद खुले. ही ट्राइड टू गेट अप बट कुड नॉट. हिज लेग्स आर्म्स एंड हेयर वेर टाइड टू द ग्राउंड एंड ही कुड नॉट मूव हिज बॉडी और टर्न हिज हेड. ही वॉज एफ्रेड. सो व्हेन ही वेक अप ही सॉ दैट हिज लेग्स आर्म और हेयर सभी बंधे हुए थे ऑन द ग्राउंड में. एंड ही कुड नॉट मूव हिज बॉडी ऑल्सो, बॉडी को हिला भी नहीं पा रहे थे. एंड इवन द हेड ऑल्सो. सो ही वॉज एफ्रेड. एफ्रेड मीन्स बहुत ही डर गए थे. नाउ कम टू द नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट पेरा. ओके, सी दिस इज अ मैन. ही द मैन नेम इज गुलिवर लिमन. एंड हाउ ही टायर्ड यू कैन सी. ही कुड नॉट वेक अप. So what is saying here? Then a strange thing happened. Gulliver felt something moving first along his left leg and then on his chest. Suddenly he felt something moving on his left leg and then
ऑन टू हिज चेस्ट, मीन्स कुछ चीज मूव कर रहे हैं उनके लेफ्ट लेग से उनके चेस्ट तक। लुकिंग डाउन ही सॉ अ लिटिल मैन, जैसे ही उन्होंने देखा तो वो ही सॉ अ लिटिल मैन, छोटे से आदमी, नॉट मोर देन 6 inches, मीन्स 6 inches से ज़्यादा नहीं, टॉल, विद अ बो एंड एरोज इन हिज हैंड। तो वो जो लिटिल मैन थे मूव कर रहे थे, उनके पास क्या थे, बो एंड एरोज, बो मीन्स धनुष और एरो मीन्स तीर, किनके हाथों में थे, ना लिटिल एरा लिटिल मैन के हाथ में। अबाउट 50 अदर लिटिल मैन फॉलोड हिम, ऑल कैरिज बोज एंड एरोज। ही ऑल्सो सेड दैट वो जो लिटिल मैन थे उनको फॉलोड कर रहे थे कितने आदमी, ना 50 आदमी, है ना, और उन सभी के पास तीर धनुष थे। नाउ कम टू द नेक्स्ट पैरा, गुलिवर वाज एस्ट्रोनॉट, ओके, एस्ट्रोनॉट मीन्स सी आ गए, वेरी सरप्राइज, ओके, वो मीन्स बहुत ही सरप्राइज हो गए, दैट व्हाट आर दे, हु आर दे, ओके, सो ही शाउटेड लाउडली एंड पुल्ड हिज आर्म्स अप फ्रॉम द ग्राउंड, ब्रेकिंग द कर्स which tied them down, means he shouted that what is happening and loudly and pulled his arms, unke jo arms the wo kya pull karne lag gaye the, okay, ground se, and breaking the cords which tied them down, then he tried to get up, ripping the cords that held down his legs and हेयर, ट्री मीन्स टीयरिंग विथ ग्रेट फोर्स, वो बहुत जोर लगा के, यू कैन सी हियर, ओके, दैट आदमी बहुत जोर लगा के उठने के लिए कोशिश कर रहे थे और उसी में क्या उनके लेग्स और हेयर को हर्ट, चोट पहुँचे। दिस फ्राइटेंड द लिटिल मैन एंड दे रैन अवे, बट दे सून रिटर्न एंड स्टार्टेड शूटिंग एरोज एट गुलिवर्स फ्रॉम अ डिस्टेंस। जैसे वो लोग गुलिवर उठने के लिए लगे तो वो लोग रन अवे, लिटिल जो मैन थे है ना 51, तो वो लोग दौड़ के बाहर नीचे आ गए, बट दे सून रिटर्न एंड स्टार्टेड शूटिंग एरोज, फिर वापस वो लोग आ गए और गुलिवर को क्या है, बो और एरोज शूट करने लग गए फ्रॉम अ डिस्टेंस, मीन्स दूर से ही। द एरोज प्रिक्ड गुलिवर लाइक नीडल्स, तो वो जो छोटे छोटे एरोज थे उन 6 inches के आदमी थे, तो उनके पास वो एरोज कितने होंगे, है ना, तो वो लोग जैसे नीडल मीन सुई की तरह उनको पिंच करने लग गए थे, ओके। नेक्स्ट, गुलिवर एक्टेड वाइजली, ही डिड नॉट ट्राई टू कैच एनी ऑफ द लिटिल मैन, अब उनको मीन्स दिमाग लगाया गुलिवर ने, तो फिर उन्होंने क्या किया, ही डिड नॉट ट्राई टू कैच एनी ऑफ द लिटिल मैन, उन्होंने गुलिवर ने किसी को पकड़ा नहीं, इंस्टेड ही मेड अ साइन टू देम एंड दे स्टॉप्ड शूटिंग एरोज एट हिम। जैसे ही ये देखा उन्होंने क्या, जितने भी ये थे मीन्स लिटिल मैन थे, उन लोगों ने स्टॉप कर दिया शूट करना। सो देन ही बॉट द फिंगर्स ऑफ हिज राइट हैंड टू हिज माउथ टू शो दैट ही वांटेड फूड, फिर उन्होंने उनके जो फिंगर थे वो फिंगर को आपके राइट हैंड को फिंगर के राइट हैंड माउथ के पास लेके गए और शो किया कि उनको फूड चाहिए। द लिटिल मैन अंडरस्टूड एंड सून बॉट सेवरल बास्केट ऑफ फूड एंड 2 barrels ऑफ वाइन, तो ये चीज़ जो उन लिटिल मैन को मीन्स समझ में आया, तो उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने बहुत सारे बास्केट मीन्स झुरी बट में फूड लाए और फिर बैरल ऑफ वाइन भी लाए, यहाँ पे सी यू कैन सी द वाइन ऑल्सो, ओके, फिर आफ्टर दैट ये सब वाइन है। नेक्स्ट क्या हुआ ना, द फूड कॉन्सिस्ट ऑफ लेग्स ऑफ मटन एंड लॉब्स ऑफ ब्रेड, ओके, तो ये मटन भी लाए थे और ब्रेड भी लाए थे, फूड में क्या क्या लाए थे, मटन्स और लोब्स ऑफ ब्रेड। द मैन पुट देयर लॉन्गेस्ट लेडर अगेंस्ट गुलिवर्स साइड्स एंड कैरीड द बास्केट ऑफ फूड, तो उन लोगों ने क्या किया, एक उन लोगों ने एक लेडर को लगाया, सीधी सीज को लेडर मीन सीढ़ी लगाया गुलिवर के माउथ तक जाने के लिए, क्योंकि वो लोग बहुत छोटे छोटे थे, है ना, और गुलिवर के माउथ तो बहुत बड़े
थे तो वहाँ तक जाने के लिए उन लोगों ने लैडर को पहुँचाया एंड हाउ दे वेर फीडिंग द मैन. ओके सो कम टू द नेक्स्ट पेज नेक्स्ट पे. यस टू हिज माउथ गुलिवर च्यूड एंड सॉलोड टू और थ्री लेग्स ऑफ मटन एंड थ्री ऑफ द टाइनी लोब्स एट ए टाइम. आफ्टर ही हैड एम्प्टाइड द बास्केट द लिटिल मैन रोल्ड द बैरल ऑफ वाइन ओवर हिज चिन एंड ओपन द टॉप्स. ही एम्प्टीड ईच बैरल इन वन ग्लुट. Wanted more, but they had no more to give him. Gulliver felt better now. Here is the explanation means how they were feeding the man. Okay, so after feeding, after means eating some of the food means tiny loaves or mutton, he was feeling better, little bit better. Now come to the next para. The king and queen of these little people lived in the capital about half a mile from where Gulliver was. So where Gulliver was, there was also king and queen. So मीन्स दे वेर हाफ माइल की उन लोग दूर पे थे. द किंग ऑर्डर्ड हिज मैन टू ब्रिंग द मैन माउंटेन टू हिम. फिर उन किंग ने उनको क्या ऑर्डर किया, मैन माउंटेन तक लाने के लिए, उनको किनको लाने के लिए, ना गुलिवर को लाने के लिए ऑर्डर किया. नेक्स्ट इट वॉज नॉट एन ईजी थिंग टू डू. फिर ये मैन माउंटेन तक ले जाने के लिए ये ईजी थिंग थे क्या, गुलिवर कितने बड़े थे है ना, तो वो लिटिल पीपल उनको कैसे कैरी करेंगे. सो इट वॉज वेरी डिफिकल्ट फॉर देम बट द लिटिल मैन वेर वेरी क्लेवर. वो लोग बहुत क्या था, क्लेवर थे, चतुर थे. दे मेड अ लॉन्ग कैरेज विच वॉज 3 inches हाई एंड हैड 22 wheels. फिर उन लोगों ने क्या किया, एक कैरेज बनाया और वो जिक्वत कितने बड़े थे ना, 3 inches हाई थे और 22 wheels थे है ना, 22 wheels थे. 900 ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट मैन एमंग देम रोल्ड गुलिवर ऑन टू इट एंड फर्स्ट फ्रैटेंड हिम सेफली. फिर उन लोगों ने ये चीज़ को यूज करके गुलिवर को सेफली वहाँ तक ले आए. 1500 ऑफ द किंग फाइनेस्ट हॉर्सेस पुल्ड द कैरेज अलोंग द रोड. फिर उनके रोड पे जो मैन माउंटेन तक ले जाने के लिए जो उनके रोड थे वहाँ पे भी क्या, 1500 ऑफ किंग्स को भी काम पे लगाया, मीन्स हॉर्सेस को भी काम पे लगाया इस काम के लिए, उनको कैरी करने के लिए. ओके और ये कैरेज को कैरी करने के लिए 1500 हॉर्सेस थे. और फिर आफ्टर दैट व्हाट हैपन, यू कम टू द नेक्स्ट पेरा. ओके नेक्स्ट पेरा सी हाउ दे वर कैरिंग द मैन. यू कैन सी दिस इमेज, सी 22 wheels, ये दिस इज द कैरेज. ओके ये हॉर्सेस, फिर इतने मैन, सभी लोगों ने उनको कैरी कर रहे थे. द नेक्स्ट डे गुलिवर वॉज बॉट टू द कैपिटल. फिर नेक्स्ट डे वो कैपिटल में आए, उनकी राजधानी में आए. दे अनटाइड हिज हैंड्स एंड लेग्स एंड अलाउड हिम टू स्टैंड अप बिकॉज नाउ दे न्यू दैट ही डिड नॉट इंटेंड टू हार्म देम बट दे चेंट हिज लेफ्ट फुट टू द कैरेज विथ 90 tiny chains टू प्रिवेंट हिम फ्रॉम एस्केपिंग. उन लोगों ने जब वो लाए जा रहे थे तो उन लोगों ने गुलिवर की हैंड्स और लेग्स को अनटाइज किए थे और फिर उनको अलाउ किए थे स्टैंड अप होने के लिए. एंड दे इंटेंड मीन्स टू वांट टू अ प्लान टू डू समथिंग. ओके बट दे चैंड बट उन लोगों ने उनके पैर को है ना 90 tiny chains से बंद कर रखे थे एंड दे प्रिवेंट हिम टू स्केपिंग. और फिर उन लोगों ने स्टॉप किए थे उनको बाहर आने के लिए. द किंग द क्वीन एंड थाउजेंड्स ऑफ लिटिल मैन वुमेन एंड चिल्ड्रेन केम टू सी
द मैन माउंटेन, फिर किंग्स, कोई राजा रानी, थाउजेंड्स, हजारों लिटिल लिटिल मैन वुमेन महिला सब बच्चे सब आए थे उनको देखने के लिए. मोस्ट ऑफ दीज पीपल वेयर फ्रेंडली टू गुलिवर, बट सम ऑफ देम वेयर हॉस्टाइल. हॉस्टाइल मीन्स वेरी अनफ्रेंडली. बहुत सारे लोग फ्रेंडली हो गए थे और बहुत सारे लोग अनफ्रेंडली भी थे. एंड स्टार्टेड शूटिंग एरोज एट हिम, गुलिवर स्ट्रेच आउट हिज हैंड. फिर जैसे वो लोग एरोज और वो शूटिंग कर शूट कर रहे थे तो वो भी स्ट्रेच कर रहे थे, है ना. आपको अगर सुई से कोई चीज़ बीनते हैं तो आपको भी लगेगा ना, तो आप क्या करोगे, छड़ोगे. नाउ कम टू द नेक्स्ट पेरा. एंड कॉट सिक्स ऑफ द मैन, ही पुट फाइव ऑफ देम इन टू हिज पॉकेट एंड प्रिटेंड टू ईट द सिक्स्थ वन. वो थाउजेंड्स लोग थे तो जो जो लोग उनको शूट कर रहे थे उनको क्या, कोई कोई लोगों को हैंड में पकड़ के उनके पॉकेट में ले रहे थे और प्रिटेंड कर रहे थे खाने के लिए. द मैन स्टार्टेड कैरिंग एंड गुलिवर्स लेट देम गो. फिर वो लोग जितने थे वो रोने लग गए थे, सो इसलिए गुलिवर भी उनको छोड़ दिए थे. गुलिवर लिव्ड हैप्पीली ऑन दिस इज आइलैंड फॉर मैनी मंथ्स. फिर वहाँ पे गुलिवर बहुत ही अच्छे से बहुत ही हैप्पीली रह रहे थे. द किंग अपॉइंटेड 300 कुक्स टू प्रिपेयर हिज फूड एंड 300 टेलर्स टू मेक अ न्यू सूट फॉर हिम. फिर वो जो उनके वहाँ कैपिटल के जो राजा थे उन्होंने 300 लोगों को अरेंज किए थे उनके खाना बनाने के लिए, और 300 लोग टेलर भी यूज किए थे उनके सूट बनाने के लिए. सिक्स ऑफ द वेस्ट मैन टॉट हिम द लैंग्वेज ऑफ द आइलैंड. वहाँ के लैंग्वेज भी डिफरेंट थे तो उन गुलिवर को टीट भी किए जा रहे थे वो उनके लैंग्वेज सीखने के लिए. फ्रॉम देम ही लर्न दैट द लिटिल कंट्री वॉज कॉल्ड लिलीपुट. तो वहाँ से ही उनको पता चले कि ये लैंड का जो थे वो लैंड का नाम क्या थे, लिलीपुट. सो डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव अंडरस्टूड अबाउट दिस चैप्टर. ओके, यू रीड दिस चैप्टर अगेन एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड मोर अबाउट गुलिवर्स ओके एंड द लिटिल पीपल. एंड इन आवर नेक्स्ट डे वी विल डू द एक्सरसाइजेस. सो थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे.